Assalamu alaikum. We are here at another segment of our March 2023 update. पहले भी हम यहाँ खड़े हुए थे आके, मेरे ख्याल में महीना डेढ़ पहले, where we showed you evolvement of this whole area, जहाँ पे retaining walls हैं, rain water, storm water के drainage और सारा वाटर फ्लो का सिस्टम है, प्लस पीछे क्लब हाउस वगैरह है. तो अगर हम आपको थोड़ा दिखाएं इस तरफ तो आप देख सकते हैं ये सारी क्लब हाउस की जो आउटडोर स्पोर्ट्स और इंडोर स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ हैं, ये सारी अब माशाल्लाह फिनिशिंग की तरफ आ रही हैं. स्टार्टेड लुकिंग ब्यूटीफुल. एंड इफ़ यू लुक ऑन दिस साइड, द रेन वाटर, स्टॉर्म वाटर का जो सारा चैनल्स और सिस्टम है जो मैं पहले बता रहा था, 8 डिफरेंट लोकेशन से पानी आता है और वो फिर हम एक जगह एक्यूमुलेट करते हैं और उसको मैनेज करते हैं. फर्दरमोर अगर आप अब राइट साइड की तरफ देखेंगे, रोड नेटवर्क तो आप देख ही रहे हैं. ये रिटेनिंग वॉल्स मेरे ख्याल सेकेंड टियर पे थी, बट अब ये काफ़ी आप ऊपर तक चले गई हैं. द रीज़न बीइंग, ऊपर यहाँ पे 6-7 फार्म हाउसेस के डिफरेंट प्लॉट्स हैं जहाँ पे अब 2 फार्म हाउसेस बन रहे हैं. एंड टू सपोर्ट दैट दिस होल सिस्टम वाज नीडेड. हम करते ही हैं कि ऑब्वियसली जब वंस वी डू द टोपोग्राफी एंड वी do the master plan and the urban planning on it, we make sure the soil testing is done, everything is done accordingly, और उस हिसाब से जो इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होगी उसको हम कंप्लीट करते हैं और मेक श्योर करते हैं, बिकॉज दिस इज़ अ लॉन्ग टर्म थिंग एंड वी बिलीव इन डिलीवरिंग फैंटास्टिक क्वालिटी where people for generations can come and enjoy this place.